गर्मी इतनी ज्यादा हो गई है कि किसान खेत में काम करते करते बेहाल हो जाता है। वो बाजार से एक बड़ा एयर कूलर खरीद लाता है, लेकिन तेज धूप में कूलर की हवा भी जैसे गर्म भाप लगने लगती है। गुस्से में आकर किसान कूलर को ट्रैक्टर से बांधकर पूरे गांव में घसीट देता है। फिर वह एक बहुत बड़ी पानी की टंकी बनवाता है, उसमें बर्फ के बड़े बड़े टुकड़े डालता है और खुद उसमें तैरते हुए आराम करने लगता है। लेकिन सूरज की गर्मी इतनी तेज होती है कि टंकी का पानी उबलने लगता है। तभी उसका तोता चुपचाप एक एसी वाला ट्रक किराए पर ले आता है। किसान को उस ट्रक में बिठाकर ठंडी हवा में सुला देता है। अब किसान मस्ती में लस्सी पीते हुए आराम करता है, लेकिन तोता रोने लगता है। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।